एक घबराई हुई गलहरी हाथ में बड़ा सा बादाम लिए बर्फीले जंगल में दाएं बाएं देख रहा है। जमीन जमा हुआ है और उसके पंजे कांप रहे हैं। वो खुदाई शुरू करता है, मगर जमीन सख्त है। वो मायूसी से सर पकड़ लेता है। आखिरकार नरम मिट्टी का हिस्सा मिलता है, लेकिन ठक। बेलचा किसी नरम बालों वाली चीज से टकराता है। ये बीरी है, एक दिवेहिकल रीछ जो जोर से खिराटे ले रहा है। उसके कान पर तख्ती लटक रही है। मुझे न जगाओ। इस कोई की मायूसी से जगह बदल लेता है। ने मकाम पर खुदाई शुरू करता है, मगर चिड़ियां ऊपर आकर बेसुरा गाना शुरू कर देती हैं। वो तंग आकर अगली जगह ढूंढने निकल जाता है। ठिकाहारा बर्फ पर बैठ जाता है, मायूस नजर आता है। अचानक शरारती मुस्कुराहट आ जाती है। चपके से बीरी के पास जाकर इसका बड़ा कान उठाता है और ठप करके बादाम अंदर डाल देता है।